अब देखो, अगर आप लोग एक बाइक लेने की सोच रहे हो 2 लाख से भी कम के बजट में, तो इस वीडियो में मैं आपको 5 ऐसी बाइक्स दिखाता हूँ जिसके बाद आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत पड़ेगी ही नहीं। लेकिन प्रॉमिस करो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाओगे। नंबर 5 पे हमारे पास आती है पल्सर RS 200। RS 200 बाइक ब्यूटी के मामले में ब्यूटी किंग है। इसका प्राइस है सिर्फ 1.7 लाख रुपीज। नंबर 2 वाली बाइक तो अखियों से करती है बात। अरे आई एम टॉकिंग अबाउट MT-15 यार। अब 1.6 लाख में आपको और क्या चाहिए। अब नंबर 1 वाली बाइक तो लाखों लोगों की क्रश है। नाम है इसका R15 यामाहा की वो परी है जिसकी खूबसूरती का कोई तोड़ नहीं है। 1.8 लाख में ये बाइक आपको मिल जाती है। बाय द वे, आपकी फेवरेट बाइक कौन से, कमेंट करके जरूर बताना।